بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة البقرة آیت نمبر 268. پیچھے یہ بات ہوئی تھی کہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرو، اور اس کی چار مثالیں بھی ذکر ہوئی تھیں. عید سے پہلے والا کچھ یاد ہے یا سب کچھ جو ہے وہ گوشت کے نیچے دب گیا ہے؟ ذہن میں ہے کچھ؟ جی سر یاد ہے. تو چار مثالیں بیان ہوئی تھیں اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرنے کے حوالے سے، اور آخر میں یہ ترغیب دی گئی تھی کہ یا ایھا الذین آمنوا انفقوا من طیبات ما کسبتم، جو تم کماتے ہو اس میں سے، اور مما اخرجنا لکم من الارض، اور جو ہم زمین سے تمہارے لیے نکالتے ہیں اگاتے ہیں اس میں سے طیبات کو اللہ کے راستے میں خرچ کرو، اچھی چیزوں کو، پاکیزہ چیزوں کو خرچ کرو. اور ولا تیمم الخبیثہ، اور ایسی ردی مال کا قصد مت کرو کہ منہ تنفقونا، کہ اس میں سے تم خرچ کرتے ہو، حالانکہ ولستم بآخذیہ، حالانکہ تم خود اس کو لینے والے نہیں ہو، خود تم اس کو قبول نہ کرو، الا ان تغمزوا فیہ، سوائے اس کے کہ تم چشم پوشی سے کام کرتے ہوئے کچھ لے لو، یعنی کہ اگنور کرتے ہوئے اس چیز کی جو رداعت، اس چیز کی جو یعنی کہ اس چیز کی جو کوالٹی ہے اس کو اگنور کرتے ہوئے کچھ تم اگر لے لو تو لے لو، ورنہ تم اس چیز کو کبھی بھی اپنے لیے پسند نہ کرو. تو ایسے مال کو اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ مت کرو. وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ، یاد رکھو کہ بے شک اللہ رب العزت غنی بھی ہے اور حمید بھی ہے، قابل تعریف بھی ہے. غنی سے مراد یہ ہے کہ وہ مستغنی ہے، اور حمید سے مراد یہ ہے کہ وہ قابل تعریف ہے، یعنی کہ اس کو جو ہے وہ بذات خود وہ حمید ہے، اس کو کسی اور کے تعریف کرنے کی حاجت اور ضرورت نہیں ہے، مستغنی ہے وہ، پوری اپنی مخلوق سے مستغنی ہے. ان اللہ غنی حمید، سبحان اللہ. یہ جو اللہ تعالیٰ کا غنی ہونا ہے، یہ بڑی اللہ تعالیٰ کی عجیب و غریب صفت ہے، اور بعض علماء نے اس کے بارے میں بڑی تفصیل سے لکھا ہے، جس میں ابن قیم رحمہ اللہ بھی ہیں. ابن قیم رحمہ اللہ کی ایک کتاب ہے، اس کا نام ہے، پتہ نہیں میرے ذہن سے نام نکل گیا کتاب کا اچانک، لیکن وہ معروف کتاب ہے ابن قیم رحمہ اللہ کی. اس میں انہوں نے اللہ تعالیٰ کی اسی صفت کے بارے میں بیان کیا ہے، اللہ تعالیٰ کا کی جو صفت ہے غنی ہونا، اللہ تعالیٰ کا جو ہے یہ کیسی صفت ہے. تو یہ دو چیزیں ہیں، ایک تو یہ ہے کہ اللہ رب العزت غنی ہے، یہ اس کا وصف ہے، اور اس کے مقابلے میں جتنی بھی مخلوق ہے اس کا یہ وصف ہے کہ وہ، اس کا وصف ہے فقر، محتاجگی، احتیاج، اور اللہ رب العزت کا وصف ہے غنا. غنا اور فقر یہ دو چیزیں ایک دوسرے کی ضد ہیں، ٹھیک ہے. تو جب اللہ رب العزت کا جو وصف ہے وہ غنا ہے، اور اس کے مقابلے میں مخلوق کا وصف جو کہ اس سے کبھی بھی جدا نہیں ہوتا، اس کو کہتے ہیں وصف ذاتی، وہ وصف جو کہ کبھی بھی کسی چیز سے جدا نہیں ہوتا اسے کہتے ہیں وصف ذاتی. تو جس طرح آپ کا انسان ہونا ایک ایسا وصف ہے جو کہ آپ سے کبھی بھی جدا نہیں ہوتا، ہر وقت آپ کے ساتھ قائم ہے، تو اسی طرح فقر، فقر جو ہے یہ ایک ایسا وصف ہے جو کہ مخلوق کا وصف ذاتی ہے. فقر ایک ایسا وصف ہے جو کہ مخلوق کا وصف ذاتی ہے، یعنی کہ یہ وصف فقر، محتاجگی والا وصف، یہ مخلوق سے کبھی بھی جدا نہیں ہوتا. اس کے مقابلے میں غنا، بے نیازی، اللہ رب العزت کا ایسا وصف ہے جو کہ اللہ رب العزت سے جدا نہیں ہوتا، ٹھیک ہے. تو یہ بہت عظیم
बसअ है अल्लाह ताला का, और अगर इंसान इसकी हकीकी मारिफत हासिल करे, और इसके मुकाबले में एक तो ये कि अल्लाह की हकीकी मारिफत के वो गनी है, और उसके मुकाबले में अपनी हकीकी मारिफत के मैं फकीर हूँ, अगर ये दोनों मारिफतें दुरुस्त हो जाएं इंसान की, तो इंसान के मामलात सीधे हो जाते हैं, इंसान का जो पर्सपेक्टिव है वो दुरुस्त हो जाता है। ठीक है, जैसा कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान मजीद में क्या फरमाया है, या अय्युहन नासु अंतुम अंतुमुल फुकराउ अंतुम अल इलल्लाह, फुकरा इलल्लाह। और आगे क्या है आयत का इख्तिताम कैसे है, या अय्युहन नासु अंतुमुल नहीं सर, नहीं फुकराउ पता। इलल्लाह वल्लाहु हुवल गनीयुल हमीद, वल्लाहु हुवल गनीयुल हमीद, और अल्लाह ही है जो कि अल गनी और अल हमीद है। ठीक है, तो ये दोनों चीजें जो हैं, इन दोनों चीजों का आपस में ताल्लुक है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत गनी है, अनल फकीरु इला रब्बिल बरियाती, अनल मुसैकीनु फी जमीई हालाती। ये इब्न तैमिया रहमहुल्लाह की नज़म है, उसमें उन्होंने अपने फकर का इजहार किया और अल्लाह ताला के इस वसब को बयान किया है। तो बहरहाल इन अल्लाह गनीयुन हमीद, हाँ, उस किताब का नाम है तरीकुल हिजरतैन, तरीकुल हिजरतैन, तरीकुल हिजरतैन यानी कि दो हिजरतों का रास्ता। ये मारूफ किताब है इब्न तैमिया, इब्न कय्यम रहिमहुल्लाह। सर ये अरेबिक में है या ट्रांसलेटेड भी है? तर्जुमे का इसका मुझे पता नहीं है, लेकिन असल तो अरबी में जाहिर है, लेकिन तर्जुमे का पता नहीं है कि तर्जुमा इसका हुआ या नहीं, लेकिन मैं इंशाल्लाह चेक करूंगा। मुमकिन है, मुझे ऐसे लग जी रहा है कि ठीक, शायद इसका तर्जुमा अंग्रेजी में हुआ है, उर्दू का पता नहीं है, मैं देखूंगा इंशाल्लाह। जी ठीक है सर, लेकिन ये जी इस मामले में इस चीज को समझने के लिए, फकर, इंसान का फकर, मखलूकात का फकर, और अल्लाह रब्बुल इज्जत का गिना। मेरे से हमारे एक दोस्त हैं, उन्होंने कुछ अर्सा पहले, एतकाफ से पहले रमजान में पूछा कि अगर मैं एतकाफ के लिए जा रहा हूँ तो मुझे आप कुरान मजीद के अलावा कोई एक किताब बताएं जिसको मैं अपने साथ रखूँ। तो मैंने भी वहीं से व्हाट्सएप में से देख के बताया नाम, मैंने उनको ये किताब रिकमेंड की, तो उन्होंने वो ये किताब साथ ले गए, और फिर बाद में मेरी उनसे मुलाकात हुई। माशाल्लाह आलिम है सैफुल्ला भाई, तो उन्होंने मुझे कहा कि मैंने ये किताब जो है वो तकरीबन 3 मरतबा पढ़ी है, और यानी कि उनको बहुत फ़ायदा हुआ इस किताब से, माशाल्लाह बहुत अच्छी किताब है। तो ये फ़कर और गिना से मेरे जहन में ये बात आ गई, तो मैंने जिक्र कर दी। आगे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है, अश्शैतानु यईदुकुमुल फ़क्र व यअमुरुकुम बिल फ़हशा। अब जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इन्फाक का हुक्म दिया, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त एक और चीज़ का जिक्र करता है कि अब इन्फाक से जो रोकने वाली चीजें हैं उनका जिक्र करता है, वो ये है कि शैतान तुम्हें, अश्शैतानु यईदुकुमुल फ़क्र, शैतान तुम्हें डराता है फकीरी से, अल-फक्र फकीरी से, अश्शैतानु यईदुकुमुल फ़क्र, शैतान तुम्हें डराता है फकीरी से, यानी कि शैतान वसवसा डालता है, वसवसे के तरीके से शैतान तुम्हें डराता है फकीरी से, व यअमुरुकुम बिल फहशा, और तुम्हें हुक्म देता है कंजूसी का। अश्शैतानु यईदुकुमुल फ़क्र, शैतान तुम्हें डराता है फकीरी से, व यअमुरुकुम बिल फहशा, और तुम्हें हुक्म देता है कंजूसी का। यहाँ पर फहशा से मुराद जो है वो कंजूसी है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर जो कॉन्टेक्स्ट है वो इस बात का बता रहा है कि यहाँ पर वैसे फहशा का जो लफ्ज है, इसका अमूमी माना हम क्या करते हैं, बेहे सर एक माना किया बेहयाई, और दूसरा माना क्या किया, फहाशी, बेहयाई, बुराई सर, बुरी बात। असल में जो फहाशी का लफ्ज है ना, ये जो मादा है फहाशीन, असल में ये बोला जाता है किसी चीज पर जो कि यानी कि ये उस बुराई के बारे में कहा जाता है जिसका बुरा होना बिल्कुल जाहिर हो। असल में फहाशी का लफ्ज उस बुराई के ऊपर बोला जाता है जिसका गलत होना बिल्कुल जाहिर हो, ठीक है, इसीलिए उस गलती को भी कहते हैं खताए फाहिश, उस गलती को भी खताए फाहिश कहते हैं जिस गलती का गलत होना बिल्कुल जाहिर हो, यानी कि जो इसको हम कहते हैं ना ब्लंडर, यानी कि एक है मिस्टेक और एक है ब्लंडर, इन दोनों में फर्क है ना, बताइए। इन दोनों में फर्क होता है जी जी, तो
यानी कि जो बुराइयां हैं बुराइयों के भी दराजात हैं। तो ऐसी बुराई के जिसका बुरा होना बिल्कुल जाहिर हो उसको कहा जाता है कि ये फहाशी है। ठीक है, ये हम उर्दू में जिस माना में इस्तेमाल करते हैं वो उसका इस्तेमाल उर्दू में है, वरना असल में अरबी के अंदर जो इसका इस्तेमाल है वो इस माना में होता है, यानी कि वो बुराई जिसका बुरा होना बिल्कुल वाजे और जाहिर हो। तो कंजूसी भी एक ऐसा ऐसी बुराई है कि जिसकी शनाअत और जिसकी बुराई जो है वो बिल्कुल जाहिर है। ठीक है, यानी कि इवन कि अगर एक बंदा मुसलमान भी ना हो तो कंजूसी उसके उसके लिए भी फितरी तौर पर जो है वो नापसंदीदा है, और उसके मुकाबले में किसी बंदे की सखावत, उस किसी बंदे का अपने माल को खर्च करना, ये उसके लिए भी पसंदीदा है। ठीक है, तो इसीलिए यहाँ पर अल्फहशा से मुराद क्या है, शैतान तुम्हें हुक्म देता है, किस चीज़ का हुक्म देता है, कंजूसी का, कि तुम अपने माल को रोक कर रखो, अपने माल को अल्लाह के रास्ते में खर्च मत करो। अब इसके मुकाबले में वल्लाहु यईदुकुम, अल्लाह तुमसे वादा करता है मगफिरतम मिनहू, ऐसी मगफिरत का के जो कि उसकी जानिब से है, अल्लाह तुमसे वादा करता है मगफिरतम मिनहू, ऐसी मगफिरत का जो उसकी जानिब से होगी, वफदला, और माल में इजाफे का, माल में अल्लाह ताला जो है वो बढ़ा देगा तुम्हें। वैसे जो मादा है फा वाद लाम, ये किसी चीज के बढ़ने पर दलालत करता है, किसी चीज का इजाफी होना, किसी चीज का इजाफी होना। ठीक है, फुजला, फाजिल, और ये इसके जितने भी मुस्तकात हैं इस रूट वर्ड के, फा वाद लाम। तो इसके अंदर क्या कुछ, बिल्कुल, जी बताइए क्या कह जो रही हैं। पहले शैतान के साथ यही को आया था उसका आपने ये तर्जुमा किया था कि डराता है, हाँ जी, और और ये जो दूसरी का बाद में किया है कि इसका वादा करता है, अल्लाह तर्जुमा किया ताला वादा वादा करता वादा करता है, जी वादा यईदु, क्योंकि है। वो जो वादा करना है वो डराने के माना में है, शैतान का वसवसा डालता है कि फकर आ जाएगा, अगर करोगे तो फकर तारी हो जाएगा, माल खत्म हो जाएगा, और अल्लाह ताला जो है वो वादा करता है कि अल्लाह ताला खर्च करने के नतीजे में तुम्हें माफ भी कर देगा और तुम्हारे माल में इजाफा भी कर देगा। मग़फिरतम मिन्हु व फ़ज़ला वल्लाहु वासिउन, और अल्लाह वासे है यानी कि उसका फजल वासे है, वल्लाहु वासिउन फजलुहु अलीमुन बिकुल्ली शैइन, और वो हर हर चीज को जानने वाला है। ये दो रूट वर्ड्स आपने देखने हैं उस किताब में, इमाम रागिब वाली किताब में, एक तो फा हा शीन और दूसरा फा वाद लाम। ये बात समझ आ गई आप लोगों को, जी, ठीक है सर, ये ठीक है रूट सर, वर्ड देखने हैं और ठीक है देखकर सर, बताना भी है इंशाल्लाह। ठीक है, ग्रुप में डिस्कशन वाले ग्रुप में आपने बताना है कि आपने क्या समझ आई आपको ये देख के। ठीक है इंशाल्लाह, आगे अल्लाह रब्बुल इज्जत बताता है कि अब देखें, बात यह है कि एक तरफ से अल्लाह ताला के वादे जी हैं सर, और जी दूसरी सर, तरफ शैतान का वसवसा है, तो अब इन दोनों में फर्क कैसे होगा, इन दोनों में फर्क जो है वो किसके जरिए मुमकिन है, वो हिकमत के जरिए मुमकिन है। अगर इंसान के पास हिकमत और समझ होगी तब वो फर्क कर सकेगा इन दोनों चीजों में। तो इसलिए फरमाया युक्तिल हिकमत मन यशा, अल्लाह ताला दे देता है हिकमत जिसको भी वो चाहता है, वमन युक्तल हिकमत, और जो दे दिया गया हिकमत, फकत ऊत या खैरन कतीरा, वो दे दिया गया बहुत ही ज्यादा खैर। ये इधर हिकमत से मुराद वो वाली हिकमत नहीं है तिब्बे यूनानी जो अक्सर हुकामा ने अपनी अपनी दुकान के बाहर लिखकर लगाया होता है। ठीक है, अक्सर हकीमों ने अपनी दुकान के बाहर, अपने क्लिनिक के बाहर लिखकर ये लगाया हुआ है, युक्तिल हिकमत मन यशा वमन युक्तल हिकमत फकत ऊतिया खैरन कतीरा। ठीक है, यहाँ पर हिकमत उस माना में नहीं है, उस हिकमत के माना में नहीं है वो जो हकीम साहब वाली हिकमत होती है। ठीक है, यहाँ पर जो हिकमत है सर ये फाहम वाली, ये जो है वो फहम के माना में है, इल्म और अमल के माना में है। ठीक है, असल में हिकमत का माना ये होता है हर चीज को उसकी दुरुस्त जगह पर रखना, वज़ुल शैई फी मौदिही, असल में हिकमत का ये माना होता है वज़ुल शैई फी मौदिही, हर चीज को उसकी दुरुस्त जगह पर रखना, हिकमत का दुरुस्त माना ये होता है। इसीलिए इल्म के साथ इसकी जरूरत है कि इंसान इल्म को इस्तेमाल करना, सियासतुल इल्म, ये हिकमत है।
और इसके ये कुरान मजीद में और माना में भी इस्तेमाल होता है, ठीक है। कभी ये मवाइज के माना में इस्तेमाल होता है, जिस तरह के सूरतुल बकरा में है आयत नंबर 231 में, और इसी तरह जो है ये फहम और समझ के माना में भी इस्तेमाल होता है, जैसा कि सूरह लुकमान के अंदर है। इसी तरह ये नबुवत के माना में भी इस्तेमाल होता है, और इसी तरह ये वही के माना में और कुरान के माना में भी इस्तेमाल होता है। कुरान का भी एक नाम अल-हिक्मा है, तो ये मुख्तलिफ मानी में इस्तेमाल होता है, ठीक है। यहाँ पर इससे मुराद क्या है? इससे मुराद वही का इल्म है। यहाँ पर युतिल हिक्मत मन यशा, अल्लाह रब्बुल इज्जत ये हिक्मत यानी कि फहम वही का इल्म जो है वो दे देता है जिसको चाहता है। वमन युतिल हिक्मत, और जो ये दे दिया गया ये वही का इल्म जो ये दे दिया गया, किताब सुन्नत का फहम जो दे दिया गया, तो फकत ऊतिया खैरन कतीरा, वो यकीनन दे दिया गया बहुत ही ज्यादा खैर। वमा यद्दक्करु, और नसीहत नहीं हासिल करते, इल्ला उलुल अल्बाब, मगर ये के अकल रखने वाले लोग ही जो है वो नसीहत हासिल करते हैं। अलबाब, अलबाब उलुल अलबाब, ये अलबाब इसका रूट वर्ड मादा क्या है इसका? इसका मादा है लाम बा बा, मामा लाम बा बा इसका मादा है, ठीक है। ये मादा भी चेक करना है आप लोगों ने मुफ़रदात में, नोट कर लिया? जी सर। वमा यद्दक्करु इल्ला उलुल अलबाब, वमा अनफक्तुम मिन नफकतिन, अब ये तीसरी बात है, वमा अनफक्तुम मिन नफकतिन, और जो भी खर्च करते हो तुम, खर्च करना, मिन नफकतिन से मुराद है गैर मुअय्यन खर्च, औ नजर तुम मिन नजरिन, या तुम नजर मानते हो कोई भी नजर मानना, यानी कि मुअय्यन खर्च किसी चीज के में मुतय्यन करके किसी चीज में खर्च करना। फइन्न अल्लाह यालमु, क्या हुआ आपको? इधर आ जाए बेटा, इधर आ जाए। वमा अनफक्तुम मिन नफकतिन औ नदरतुम मिन नजरिन फइन्न अल्लाह यालमु, अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको जानता है। वमा लिज़्ज़ालिमीन मिन अंसार, और जालिमों का कोई भी मददगार नहीं होगा। वमा लिज़्ज़ालिमीन मिन अंसार, कोई भी मददगार जो है वो जालिमों का नहीं होगा। इन तुबदु सदकाती, अब सदके के तरीके का जिक्र है। इन तुबदु सदकाती, अगर तुम जाहिर करो सदकात को, तो फनिमा ही यानी कि फनिमा मा ही, तो ये कितना ही अच्छा है ये ऐसा करना, यानी कि सदकात को जाहिर कर कर देना ये कितना ही अच्छा है। इससे क्या फायदा होता है? सदकात को जाहिर करके देने से क्या फायदा होता है? अगला सर मोटिवेट होता दूसरों है की, जी। हाँ दूसरों की तरगीब के लिए, दूसरे लोगों को तरगीब मिलती है। फैसल भाई आप क्या कह रहे हैं? यही रगबत के लिए ही मैं कहने हाँ लगा था, दूसरों वो की आ गया। तरगीब के लिए, और भी यानी कि ना इसमें ये भी होता है कि बाज दफा एक इंसान जो है वो दूसरों के लिए सबब बन जाता है कि ये ना एक होती है, एक इंसानी नफ्सियात है कि लोग इंतजार कर रहे होते हैं कि कोई पहल करे, ठीक है। जिस तरह अल्लाह के नबी के दौर में भी ऐसा हुआ था, जब वो एक कबीले के लोग आए थे अल्लाह के नबी अलैहि सलातु वसलाम के पास, तो उनकी हालत बहुत नाजुक थी। ये सूरह निसा की शुरू की आयात की अगर तफसीर आप पढ़ेंगे ना, उसके अंदर आपको ये वाकया मिल जाएगा। सूरह निसा की बिल्कुल ही पहली आयत की तफसीर अगर आप पढ़ेंगे, तो अल्लाह के नबी ने कहा, खड़े होकर अल्लाह के नबी अलैहि सलातु वसलाम ने खुतबा दिया, और उसमें यह आयात पढ़ी, सूरह निसा की इब्तदाई आयात, तो कहा कि इन पर जो है वो खर्च करो। फिर एक सहाबी जो है वो आए, उन्होंने आकर जो है वो आगाज किया खर्च करने का, गालबन वो थोड़ी सी खजूरें लेकर आए और उन्होंने आगाज किया। तो जब उन्होंने आगाज किया तो फिर सहाबा जो है वो सबने जो है वो फिर हिस्सा डालना शुरू कर दिया, यहाँ तक कि दो ढेर बन गए। फिर अल्लाह के नबी अलैहि सलातु वसलाम ने फरमाया कि मन जो इस तरह जो इब्तदा करता है किसी ने एक काम की, तो उसको उतना अजर भी मिलता है, उन तमाम लोगों का अजर भी मिलता है जो कि उसके बाद उसको देखकर अमल करते हैं, ठीक है। और उसके अमल में भी किसी चीज की कमी नहीं होती। तो ये बहुत बड़ा सबब होता है कि बाज दफा इंसान का एक अमल जो है वो दूसरे लोगों के लिए अमल शुरू करने का बायस बन जाता है, ठीक है। अगर उसकी अपनी नीयत दुरुस्त हो तो ये बहुत ही खैर का काम है। दूसरा ये भी होता है कि बाज दफा
बाज उमूर ऐसे होते हैं कि जिनको ऐलानिया करना जरूरत होता है, बाज चीजें ऐसी होती हैं जो शायर दीन में से होती हैं, शायर इस्लाम में से होती हैं, उनको अगर छुपा कर किया जाए तो उनका मकसद अदा नहीं होता, ठीक है, उनका मकसद जो है वो फौत हो जाता है। इस तरह ये कुर्बानी है, ये कुर्बानी भी शायर इस्लाम में से है, दीन के शायर में से है, ठीक है। और आपको पता है कि जब ये कुर्बानी का सीजन करीब आता है, कुर्बानी करीब आती है, तो बहुत सारे लोग जिनके दिलों में निफाक होता है, वो उनका निफाक भी जाहिर होना शुरू हो जाता है, वो तरह तरह के एतराजात शुरू कर देते हैं, ठीक है। तो ये वो चीजें हैं कि जिनको जब हम जाहिर करते हैं, जिनको हम लोगों के सामने जाहिर करके करते हैं, तो इससे इसमें शायर शायर इस्लाम की जो है वो ताज़ीन भी होती है, और उनको ऐलानिया करना और उनको जाहिर करना भी जरूरी है। तो फनी माही, अब यह है कि अगर तुम सदकात को जाहिर करके करो तो ये भी बहुत अच्छा है, लेकिन व इन तुखफूहा, अगर तुम इनको पोशीदा रखो, छुपाओ, व तुतूहल फुकरा, और फुकरा को जो है वो पहुंचा दो, तो फहुवा खैरुल लकुम, ये तुम्हारे हक में बहुत बेहतर है। क्योंकि जाहिर है कि इसमें रियाकारी का अंदेशा नहीं है, इसमें इखलास ज्यादा है। व युकफ्फिरु अनकुम मिन सय्यातिकुम, ये तुम्हारे लिए बेहतर भी है, और अल्लाह ताला तुम्हारे गुनाहों को मिटा भी देगा, व युकफ्फिरु अनकुम मिटा देगा, ठीक है। ये मादा भी देखना है, का फा रॉ का मादा, का फा और रॉ का मादा भी देखना है। वहुवा युकफ्फिर अनकुम सय्यातिकुम वल्लाहु बिमा तअमलून खबीर, और अल्लाह रब्बुल इज्जत जो कुछ भी तुम करते हो उससे बाखबर है, यानी कि जो कुछ भी तुम खर्च करते हो और जिस नियत से खर्च करते हो अल्लाह ताला उससे बाखबर है। अगर तुम जो है वो इखलास से खर्च करते हो या रियाकारी से खर्च करते हो, तुम्हारी नीयत क्या है, अगर तुम सदका जाहिर करके दे रहे हो उससे तुम्हारी नीयत क्या है, लोगों को दिखाना मकसद है या अल्लाह ताला की रजा मकसूद है, ये सब चीजें, वल्लाहु बिमा तअमलून खबीर, जो कुछ भी तुम करते हो अल्लाह रब्बुल इज्जत उससे बाखबर है। अब जो है वो मुतसद्दिकीन को तसल्ली है, लैसा अलैका हुदाहुम, ये जिन पर तुम खर्च करते हो इनकी हिदायत ये तुम्हारी जिम्मेदारी नहीं है। एक सर एक पॉइंट था, सॉरी जी पूछिए। टू कट यू। अच्छा ये तू तू हल फुकरा, इसका इसका क्या है? नहीं, इसका मादा क्या है? इसका मीनिंग तू तू हल फुकरा हो आखिर में। तुम्हारा देना इस सदके को, जी, राइट। ये हाज अमीर जो है ये सदकात की तरफ लौट रही है, तुम्हारा देना जी, सदकात को, अल-फुकरा फुकरा के हाँ फुकरा को देना सदका, देखो वयुकफ्फिर अनकुम मिन सय्यातिकुम वल्लाहु बिमा तअमलून खबीर, लैसा अलैका हुदाहुम, नहीं है तुम्हारे जिम्मे हुदाहुम, इन जिन पर तुम सदका कर रहे हो इनकी हिदायत ये तुम्हारी जिम्मेदारी नहीं है। वलाकिन अल्लाह यहदी मन यशा, लेकिन अल्लाह जो है वो जिसको चाहता है हिदायत दे देता है। वमा तुनफिकू मिन खैरिन, और जो कुछ भी तुम खर्च करते हो खैर में से, यहाँ पर खैर से मुराद माल है, ठीक है, खैर से मुराद माल है, ये कुरान मजीद में माल के लिए खैर का लफ्ज बहुत ज्यादा इस्तेमाल हुआ है। वमा तुनफिकू मिन खैरिन, और जो भी खैर तुम खर्च करते हो अल्लाह के रास्ते में, तो फली अनफुसिकुम, यानी कि फली फाइदती अनफुसिकुम, वो तुम अपने ही फायदे के लिए खर्च करते हो। और वमा तुनफिकू ना, और तुम नहीं खर्च करते, पहला जो माँ था वो माँ मौसूला था, जो के माना में था, ये जो माँ है ये माँ नाफिया है, नफी के माना में है, ठीक है, ये माँ जो है ये कभी मौसूला होता है कभी नाफिया होता है, तो ये पहचान कॉन्टेक्स्ट से होती है कि यहाँ पर माँ किस माना में है। वमा तुनफिकू ना, और तुम नहीं खर्च करते हो, इल्ला बतिगा वजहिल्ला, मगर अल्लाह के चेहरे को पाने के लिए, इल्ला बतिगा वजहिल्ला, मगर अल्लाह के चेहरे को पाने की उम्मीद में, यानी कि अल्लाह ताला की रजा को हासिल करने के लिए। वमा तुनफिकू मिन खैरिन, और तुम जो भी खैर तुम खर्च करते हो, यहाँ पर भी माँ मौसूला है, जो भी खैर तुम खर्च करोगे, वमा तुनफिकू मिन खैरिन, और जो भी खैर तुम अल्लाह के रास्ते में जो भी माल तुम खर्च करोगे, युवफ्फा इलैकुम, वो पूरा पूरा तुम्हें दे दिया जाएगा, माल दे दिया जाएगा, वो माल जो खर्च कर दिया वो दे दिया जाएगा नहीं, उसका अजर उसका अजर, यानी कि युवफ्फा इलैकुम अजरुहा, ठीक है, उसका अजर जो है वो तुम्हें
पूरा पूरा दे दिया जाएगा। वह अंतुम ला तुजलमून, यानी कि वह अंतुम ला तुनकसून, और तुम बिल्कुल भी कमी नहीं किए जाओगे, यानी कि उस अजर के अंदर जो है वो बिल्कुल कमी नहीं की जाएगी, जितना तुमने खर्च किया होगा, जो तुम्हारा इखलास होगा उसके बकदर उसका जो बदला है वो तुम्हें दे दिया जाएगा। युवफ्फा इलैकुम वा अंतुम ला तुज़लमून। अब ये है कि ये खर्च करना किन पर है, मसारिफ है, मसारिफ क्या है सदकात के, तो कहा लिल फुकरा अल्लदीना उहसिरू फी सबीलिल्लाह, ये सदकात उन फुकरा के लिए हैं कि अल्लदीना उहसिरू फी सबीलिल्लाह। ये भी मादा लिख लें, हा स्वाद रा रा उहसिरू, हा स्वाद रा للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله ये جو للفقراء ہے اس کا مادہ کیا ہے؟ فقر فاق قاف را فاق قاف را، شاباش، یہ بھی دیکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ فقر للفقراء الذين احصروا في سبيل الله، وہ ان فقراء کے لیے کہ جو روک لیے جائیں، روک دیے جائیں، فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں، لا يستطيعون ضربا في الارض، روک لیے جائیں کا معنی یہ ہے کہ لا يستطيعون، وہ طاقت نہ رکھتے ہوں، ضربا في الارض، زمین میں سفر کرنے کی، زمین میں چلنے پھرنے کی، یعنی کہ وہ زمین میں چل پھر کر مال نہ کما سکتے ہوں اور شرعی ضروریات نے ان کو جو ہے وہ روک رکھا ہو، ٹھیک ہے؟ مطلب کوئی طالب علم ہے یا کوئی جو ہے وہ مجاہدین ہے جو جن کا سرحدوں کے اوپر موجود ہونا ضروری ہے، تو ظاہر ہے کہ اگر وہ سرحدوں پر ہوں گے تو تجارت نہیں کر سکتے، تجارت کریں گے تو سرحدیں خالی ہو جائیں گی، تو یہ اس طرح کے جتنے مصارف ہیں۔ لا يستطيعون ضربا في الارض يحسبهم الجاهل اغنياء من التعفف، يحسبهم، گمان کرتا ہے الجاهل، بے خبر شخص، یہاں پر الجاهل سے مراد کون ہے؟ بے خبر بے خبر، شخص ٹھیک ہے؟ یہاں پر جو ہے الجاہل کوئی مذمت کے اس میں نہیں ہے، معنی میں مذمت کے معنی میں نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ یعنی کہ یہ جاہل کا جو معنی ہے وہ صرف بے خبر کا معنی بھی ہوتا ہے، اور یہ ہمیشہ مذمت کے یعنی کہ کسی کی مذمت کے طور پر یہ وصف ذکر نہیں ہوتا، جس طرح یہاں پر ہے۔ یحسبہم الجاہل، گمان کرتا ہے وہ شخص جو کہ بے خبر ہے ان کے بارے میں، کیا گمان کرتا ہے ان کو؟ اغنیا، کہ وہ تو غنی ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ وہ لوگ ہیں جو کہ ضرورت مند ہیں، لیکن جو ان کے حال سے بے خبر ہے وہ ان کو غنی خیال کرتا ہے، کیوں؟ من التعففی من اجلیہ ہے، یعنی کہ من اجلی تعففہم عن السؤالی والحرامی، ان کے سوال سے رکے رہنے کی وجہ سے، التعفف، اس کا مادہ کیا ہے تعفف کا؟ یہ آپ ایک لفظ بولتے ہیں عفت، عفت کا معنی کیا ہوتا ہے؟ عفت نام بھی ہوتا ہے خواتین کا، پاکیزہ عصمت عصمت، پاکیزہ۔ ایک دعا ہے، اللہم انی اسألک الہدیٰ والتقیٰ والعفاف والغنا، عفاف اس کا معنی کیا ہے؟ چلیں یہ مادہ بھی دیکھیں آپ، اس کا مادہ ہے عین فا فا، ٹھیک ہے؟ عین فا فا، مادہ پتہ چل گیا؟ عفت کے میننگ تو شاید کوئی خاص کے ہوتے ہیں اسپیشل. نہیں، فیصل بھائی آپ تو بہت دور چلے گئے، ٹھیک ہے؟ اس کا معنی ہوتا ہے بچنا، بچنا، ٹھیک ہے؟ عافیت عافیت والا نہیں، آفیت جو ہے نا، آفیت کا مادہ اور ہے، آفیت کے اندر آفیت کا جو مادہ ہے وہ ہے عین فا اور واو، عین فا واو آفیت کا مادہ اور ہے، یہاں پر عین فا فا ہے، اس لیے آپ دیکھیں کہ یہاں پر تعفف کے اندر بھی دو فا ہے نا،
जी, तो बिल्कुल ये ऐन फा फा मादा है, इसका माना होता है बचना। तो यहसबहुमुल जाहिलु अग्निया अमिन तअफ्फुफ, चूंकि ये लोग सवाल नहीं करते। सर, आइन फा, जी जी बताइए। सर आइन फा वाओ तो अफू है ना, मतलब ये दरगुजर से भी है, तो फिर आफियत आफियत का तो मादा, बचना हुआ, मतलब ये मादा भी यही है ना उसका, आफियत जो है वो भी इसी मादा से है, आइन फा वाओ। आप एक काम करना ना, आप ये दोनों मादे देखें, आइन फा वाओ भी देखें मुफ़्रदात में और आइन फा फा भी देखें, ये दोनों मादे देखें आप, ठीक है? फिर आपको अंदाजा होगा क्या फर्क है जी दोनों। ठीक है तारिफुहुम जी। बिसीमाहुम, अब यानी कि इन लोगों को जो गनी समझते हैं वो इसलिए समझते हैं कि ये लोग लोगों से सवाल नहीं करते। मिन तअफ्फुफ यानी कि मिन अजली तअफ्फुफिहिम अन सुआली, चूंकि वो लोगों से सवाल नहीं करते तो इनको जो शख्स जानता नहीं है वो समझता है कि ये अग्निया है। तारिफुहुम बिसीमाहुम, आप इनको पहचान लेंगे इनकी निशानियों से। सीमाहुम निशानियां, ला यसअलून अन्नास इल्हाफा, ये लोगों से मांगते नहीं हैं इल्हाफा, चिमट चिमट कर। इसका तजर्बा है आप लोगों को या नहीं, कभी देखा है आपने ये क्या होता है चिमट कर मांगना? जी ये सर, जो तो जबरदस्ती लोग मांग लोग हाँ, ये जो मांग बाजारों में जो होता है, ठीक है, वो ये है कि अब आप देंगे तो फिर जान छूटेगी आपकी, नहीं तो आपकी जान नहीं छूटेगी, ठीक है? और बाज तो ऐसे भी होते हैं जो कि अगर आप ना दें तो रहे वो आपको हैं। बद दुआएं भी देते हैं, ठीक है? तो ये ला यसअलून अन्नास इल्हाफा, ये लोग जो है वो लोगों से चिमट चिमट कर नहीं मांगते। लिहाफ किसे कहते हैं आप, लिहाफ? हाँ, आप रजाई को कहते हैं। रजाई को कहते हैं ना, जिसको आप ओढ़ लेते हैं अपने ऊपर, आपको ढांप लेता है वो, ठीक है? तो आपसे आपके जिस्म से जुड़ जाता है, तो ये भी वही मादा, इसका वही है, ठीक है? ये मादे की तरफ मैंने तवज्जो दिलाई है इसके। ला हा लाम हा और फा, ला यसअलून अन्नास इल्हाफा वमा तुनफिकू मिन खैरिन, और जो भी तुम माल खर्च करोगे अल्लाह के रास्ते में तो फा इन अल्लाह बिही अलीम, अल्लाह रब्बुल इज्जत उससे बाखबर है, अल्लाह रब्बुल इज्जत उससे बेखबर नहीं है। अच्छा, ये इन्फाक का लफ्ज बार बार इस्तेमाल हो रहा है ना, इन्फाक का लफ्ज, तो इसका मादा क्या है? नून फाका, नून फा फा। और जो मुनाफिक होता है, मुनाफिक निफाक, उसका मादा क्या है? नफ़क, निफाक, मुनाफिक, उसका भी यही लग रहा है। उसका भी यही है निफाक, आप कहते हैं निफाक निफाक, तो नून फा काफ मादा है। अब इन दोनों के दरमियान क्या कॉमनैलिटी है, इन्फाक और निफाक, इन दोनों में क्या कॉमन है? दोनों अल्फाज का मादा एक है ना, इसका मतलब यह है कि इन दोनों अल्फाज के दरमियान कोई ऐसा कॉमन माना है कि जो दोनों अल्फाज के अंदर यही मादा इस्तेमाल हो रहा है। ये बात समझें अच्छी तरह कि जो मादा होता है ना, मादा ये जिस भी शक्ल में जाता जाएगा, एक कॉमन मीनिंग ऐसा जरूर होता है वो उन तमाम अल्फाज के अंदर मौजूद रहता है। जो मादे का अपना असल माना होता है, वो लफ्ज जिधर जिधर भी जाता जाता है, वो असल माना पीछे कहीं ना कहीं मौजूद होता है, ठीक है? तो इन दोनों में क्या कॉमनैलिटी आपको लगती है, निफाक में और इनफाक में? जी, कुछ समझ आया या नहीं, सवाल समझ आ गया? सवाल तो जी समझ आ सर, गया, आगे। जवाब नहीं आ रहा। हाँ नहीं, सवाल समझ आना अहम है, जवाब मालूम होना जरूरी नहीं है ना, अहम है। असल बात सवाल को समझना है, ठीक है? क्योंकि सवाल को समझ लेना ये निस्फ इल्म है, सवाल को समझ लेना ये निस्फ इल्म है। अब इसका जवाब आप ढूंढिएगा, आपने ये मादा देखना है उसमें, मुफरदात में नून फा काफ का मादा देखना है, ठीक है? वमा तुनफिकू मिन खैरिन जी ठीक फइन्ना है सर। अल्लाह बिही अलीम,
अल्लदीना युनफिकून अम्वालहुम। आप में से कोई सऊदी अरब में है? कोई था सऊदी अरब में आप में से? आप सऊदी अरब में। अच्छा, ये जो टनल्स होती हैं, टनल्स सुरंगें जो होती हैं, मक्का में भी है हरम के पास, इनके बाहर क्या लिखा होता है टनल्स का? टनल को क्या कहते हैं आप लोग उधर? नफक नफक कहते हैं, ठीक है, वो भी नफक नफक नफक। तो ये नफक, ये भी वही है, मादा यही है, ठीक है, ये भी वही चीज है, नफक, नून फा काफ टनल। ये मैंने एक हिंट दी है बस। सर, अल्लदीना जी मुनाफिक के लिए तो ये होगा। जी बोले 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 बोले। सर, मुनाफिक के लिए तो ये होगा कि उसके दो चेहरे होते हैं, क्योंकि मतलब हाँ, आप करीब पहुंच गई हैं, लेकिन इन्फाक के अंदर तो ये माना नहीं होता ना, इन्फाक के तो दो चेहरे नहीं होते। दो जी जी तो अब ये आप मुफरदात में यही देखें, समझ गई जी हमने। जी क्लास के बाद इंशाल्लाह उसमें मुफरदात में देखें आप, ताकि आप जी मतलब इंशाल्लाह। आपकी ये क्यूरियोसिटी जो है ना ये खत्म हो सके कि क्या है दोनों। वमा तुनफिकू मिन खैरिन फइन्नल्लाह बिही अलीम। ऐसा जी, अमजद भाई बताइए, बोलें क्या कह रहे हैं? इसमें कॉमन सलाम वर्ड वालेकुम में सर। ऐसा तो नहीं है कि एक में जो है वो शख्स अपना माल खर्च करता है, दूसरे में अपना ईमान खर्च कर देता है। हाँ, आपने बड़ी अच्छी बात जो है वो जोड़ी है, लेकिन यह है कि आप इंशाल्लाह देखें उस किताब में, फिर अगली क्लास के अंदर मैं भी बताऊंगा, ठीक है, मैं भी देख लूंगा ना फिर इतनी देर में, के अंदर जो है ये चीज़ होती है कि लुगत, अरबी लुगत इस तरह काम करती है कि मादा जो होता है ना उसका एक बुनियादी माना होता है, बुनियादी माना होता है, और फिर वो मादा जिस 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 भी शक्ल में इस्तेमाल हो रहा होता है ना, वो बुनियादी माना वो कहीं ना कहीं उस लफ्ज़ के माना के अंदर मौजूद होता है। मसलन एक मादा है बाद लाम लाम, वल्ला वल्ला या विल्लू। अब ये जो जलाल का लफ्ज़ है ये गुमराही के माना में भी इस्तेमाल होता है, हैरानी के माना में भी इस्तेमाल होता है, बेखबरी के माना में भी इस्तेमाल होता है, मोहब्बत के माना में भी इस्तेमाल होता है, भूल चूक के माना में भी इस्तेमाल होता है, ठीक है, और भी इसके इस्तेमाल हैं, लेकिन ये जितने भी इस्तेमाल हैं, मोहब्बत, भूल चूक, हैरानियों परेशान होना, गुमराही, रास्ता भूल जाना, इन तमाम अल्फाज के अंदर एक कॉमनैलिटी है, एक कॉमन माना है, एक एक ऐसा माना होगा जो कि दोनों के तमाम अल्फाज के अंदर मुश्तरक होगा। ये मादा जो है ये मादा उस माना पर दलालत करता है, ठीक है, तो ये इसको इल्मुल इश्तिकाक कहते हैं या इल्मुल लुगा कहते हैं। ये बड़ा एक दिलचस्प इल्म है, और ये यानी कि ये अगर इंसान इसके साथ कुछ इंसान को मुनासिबत हो जाए तो इंसान को बहुत सारी चीजें समझ आ जाती हैं सिर्फ लफ्ज़ का मादा देखने से। तो इसीलिए अब आप इंशाल्लाह ये हुरूफ मैं जो आपको बता रहा हूँ, हुरूफ असली या मादे जो मैंने आपको बताए हैं, ये आप लोग जरूर देखिएगा इंशाल्लाह, इस तरह आहिस्ता आहिस्ता आपको दिलचस्पी पैदा होगी इसमें। अब जो है वो औकात इन्फाक का बयान है। अल्लदीन युनफिकून अम्वालहुम, वो लोग जो के खर्च करते हैं अपने मालों को, बिललैली व नहारी, रात में भी और दिन में भी, सिर्रम व अलानियतन, पोशीदा तौर पर भी और जाहिरन भी, तो फलाहुम अजरुहुम इंदा रब्बिहिम, इनका अजर इनके रब के पास महफूज है, वला खौफुन अलैहिम, और इन पर कोई खौफ नहीं होगा, वला हुम यहज़नून, और ना ही ये गमजदा होंगे। खौफ और हजन में ताल्लुक आपको बताया कई दफा। अल्लदीना, या अब यहाँ से जो है वो आगे अगला बाब शुरू हो रहा है कि जिसके अंदर सूद की ममानियत है और सूद से मना किया गया है, तख़वीफ है और बशारत है सूद छोड़ने वालों के लिए, ईमान वालों के लिए, और मुआमलात का तरीका, मुआमलात का आपसी लेन देन का तरीका जो है वो बताया गया है। अब इसका रब्त ये है कि चूंकि इन्फाक जो है वो अल्लाह ताला के रास्ते में माल को खर्च करना है, और जिसके जरिए माल में इजाफा होता है, और इसके अंदर जो है वो ज़ुआफा की मदद है, तो इसका बिल्कुल उलट और इसकी बिल्कुल जिद जो है वो क्या है? वो सूद है, ठीक है, रब समझ आ गया आपको? रब, मजामीन का रब समझ आ गया जी जी। तो सर, निफा इन्फाक का ठीक बिल्कुल उलट जो है वो क्या है? सूद है, क्योंकि जो कुछ इन्फाक में होता है उसका बिल्कुल उलट जो है वो सूद के अंदर होता है। इन्फाक के अंदर माल जो है वो खर्च होता है, मुआशरे के अंदर मुख्तलिफ हाथों में माल जाता है,
और सूद के अंदर माल जो है वो चंद हाथों में जमा होता है, इन्फाक के अंदर जो है वो लोगों से तआवुन होता है, सूद के अंदर लोगों पर जो है वो जुल्म होता है, और इस तरह काफी सारी चीजों में एक दूसरे के बिल्कुल उलट हैं। इन्फाक के नतीजे में अल्लाह ताला की रजा हासिल होती है, सूद के नतीजे में अल्लाह ताला की लानत जो है वो हासिल होती है। तो फरमाया अल्लदीना याकुलून अर्रिबा, वो लोग जो के सूद इकट्ठा करते हैं, ला यकूमूना, वो खड़े नहीं होंगे अपनी कब्रों से, इल्ला कमा यकूमुल्लदी, मगर उस शख्स की तरह के जो खड़ा होता है, कि यतखब्बतुहु शैतानु मिनल मस, कि जिसको शैतान ने छू कर पागलपन में मुब्तला कर दिया हो, शैतान उसके ऊपर हावी हो गया हो, ठीक है, उसके अंदर जिन आ गया हो, तो पागलपन के उसको दौरे पड़ रहे हो, तो इस तरह ये उनकी कैफियत होगी। दालिका, ये इस वजह से है इनका अंजाम, के भी अन्नहुम कालू, के वो ये कहा करते थे कि इन्नमल बैउ मिथ्लुर रिबा, कि खरीदो फरोख्त भी तो सूद ही की मानिंद है, इन दोनों में फर्क क्या है? खरीदो फरोख्त में हम क्या करते हैं, तिजारत में हम प्रॉफिट लेते हैं, तो सूद के अंदर भी हम प्रॉफिट ही ले रहे हैं, इसमें कौन सा फर्क है? तो अहल्लल्लाहुल बैअ व हर्रमर रिबा, इनको ये नहीं पता कि एक चीज को अल्लाह ने हलाल किया है और एक चीज को अल्लाह ने हराम किया है, तो ये कैसे हो सकता है कि दोनों चीजें एक ही हो? व अहल्लल्लाहुल बैअ, और अल्लाह ताला ने हलाल किया है तिजारत को, व हर्रमर रिबा, और उसने हराम किया है किस चीज को? सूद को। फमन जाअहु मौइज़तुम मिन रब्बिही, तो बस जो कोई भी जिसके पास भी आ जाए मौइज़तुम मिन रब्बिही, उसके रब के पास से वाज और नसीहत, और फनतहा, तो बस वो अगर ठहर जाए यानी कि उसके पास उसके रब की तरफ से नसीहत आ जाए और वो रुक जाए, तो फलहु मा सलफ, पहले जो कुछ हुआ वो उसी के लिए है, पहले जो कुछ हुआ वो उसका वो उसके लिए ही है। व अमरुहु इलल्लाह, और उसका मामला अल्लाह के सपुर्द है। वमन आदा, और जो कोई लौटे यानी कि इलर रिबा, दोबारा जो सूद की तरफ लौटे, तो फौलाई का अस्हाबुन्नार, ये वो लोग हैं जो कि जहन्नम वाले हैं, हुम फीहा खालिदून, और वो जहन्नम में हमेशा रहेंगे। आप ये बताइए कि सूद खाना ये कुफर है या कबीरा गुनाह है? कबीरा गुनाह है। कुफर जी, कुफर तो नहीं है, कबीरा गुनाह गुनाह है। अच्छा, आप ये बताइए कि अहले सुन्नत का क्या अकीदा है, क्या कबीरा गुनाहों का मुर्तकिब जो है वो हमेशा हमेशा के लिए जहन्नम में रहेगा? नहीं मुर्शिद सर, इलाही के तहत होगा, सिर्फ मुर्शिदे इलाही ये के तहत है, लेकिन यह है कि मुतजिला का और जी खवारिज हाँ, मुतजिला और खवारिज को खवारिज ये खवारिज तो कहते हैं कि मुखल्लद फिर नार है, ठीक है, जी तो मुतजिला कहते हैं कि मंजिला बैनल मंजिला तैन, जहन्नम और नहीं, वो ये कहते हैं कि ये काफिर तो नहीं है, लेकिन यह है कि ये ईमान और कुफर के दरमियान है, लेकिन है मुखल्लद फिर नार है, वो भी कहते हैं कि आग में हमेशा रहेगा। लेकिन अहले सुन्ना क्या कहते हैं कबीरा गुनाह के मुर्तकब के बारे में? जी वो ये कि अगर हाँ, वो ये कहते हैं तो वो कि अल्लाह ये से तोबा कर ले तो अल्लाह माफ कर दे, अगर तो हाँ, यानी कि वो अपने गुनाहों की सजा भुगत कर जन्नत में जाएगा, मुखल्लद फिर नार नहीं है हमेशा हमेशा की तरह, ठीक है। तो फिर यहाँ पर क्यों कहा जा रहा है सूद वाले के बारे में, फउलाई का अस्हाबुन नारी हुम फीहा खालिदून? आप लोगों को सवाल समझ आ गया? ये अगर वो शेष जन्नत रिजल्ट के लिए है, ताकीद के लिए है, सूद की वो जो एक हुरमत है उसकी शिद्दत बयान करने के लिए, हाँ, तो ये ये वैसा गुनाह तो नहीं है जैसा कुफर है, मगर ताकीद के लिए हो सकता है। हाँ, ये बहुत अच्छा जवाब है, और ये जवाबों में से एक जवाब ये भी है कि ये उसकी शनाअत को बयान करने के लिए, और ये शई शदीद वईद के लिए है कि ये शख्स जो है ये हमेशा हमेशा जहन्नम में रहेगा। लेकिन ये जवाब इतना मजबूत नहीं लगता, ज्यादा मजबूत बात ये लगती है कि ये कहा जाए कि ये उस शख्स के लिए है जो सूद को हलाल समझता है, जो सूद को हलाल समझता है। एक बात बहुत जरूरी बात है, उसको अच्छी तरह समझ लें, ठीक है, तवज्जो है सब लोगों की, सुन रहे हैं सब लोग? जी जी सर, जी सर, जी सर, जी, बाकी लोग
आज ये एक नया नाम है, अर्शिया। जी बहन, आप आज पहले दिन है क्लास में। नहीं सर, अच्छा पिछले एग्जाम्स थे सर मेरे कुछ दिनों से, इसलिए मैं अटेंड कर रहा हूँ। जी, ठीक है। अच्छा ये बात जो है ना, इस बात को अच्छी तरह समझ लें कि एक है कबीरा गुनाह का मुर्तकिब, एक है कबीरा गुनाह को हलाल समझने वाला। यानी कि एक है कि इंसान गुनाह करता है और उसको गुनाह समझता है, एक है वो शख्स जो अल्लाह ताला के हराम किए हुए को हलाल कर ले। इन दोनों में फर्क है। कबीरा गुनाह का मुर्तकिब इस्लाम से खारिज नहीं होता, लेकिन अगर वो इस गुनाह को हलाल कर ले, इसको हलाल कहना शुरू कर दे, तो ये शख्स काफिर हो जाता है। एक शख्स है जो कि शराब पीता है, शराब पीता है लेकिन वो इसको गुनाह समझता है, ये शख्स मोमिन है, यानी कि इसके अंदर ईमान मौजूद है। अगरचे ईमान कमजोर है लेकिन ईमान इसके अंदर मौजूद है। अगर ये इस हालत में मर जाए तो अगर अल्लाह ताला चाहे तो इसको जो है वो माफ कर दे और ये जन्नत में दाखिल हो जाए। एक शख्स हुआ है जिसने कभी शराब नहीं पी, उसने कभी भी शराब नहीं पी, लेकिन वो कहता है कि ये हराम हरूम कोई नहीं है, ये हलाल है। इस शख्स के लिए क्या रूलिंग है? कुफर का सर ये काफिर है, क्योंकि अल्लाह ताला के हुक्म हाँ, का इनकार कर रहा है कि अल्लाह ये ने जिस बहुत चीज को हराम किया उसका। बिल्कुल बारक अल्लाह फिक। ये एक समझने वाली बात है, ठीक है, कि एक होता है कोई गुनाह, एक होता है किसी गुनाह को जस्टिफाई करना और उसको हलाल समझना, उसको उसके लिए जो है वो उसको यानी कि जस्टिफाई करना, उसको फैलाना मुआशरे के अंदर, और उसके लिए जो है वो ये कोशिश करना कि लोग जो है वो इसके अंदर मुबतला हो जाएं। तो इन दोनों चीज़ों में बहुत फर्क है। गुनाहगार होना ये एक अलग बात है, और गुनाहगार हम में से हर एक है, ठीक है, इल्ला ये कि अल्लाह ताला किसी को बचा ले। लेकिन गुनाहगार होने में और अल्लाह ताला की हुदूद को पामाल इस तरह करना कि अल्लाह ताला के हलाल को हराम कर लिया जाए, उसके हराम को हलाल कर लिया जाए, इन दोनों चीज़ों में बहुत बड़ा फर्क है। तो उलमा बास ये जवाब देते हैं कि यहाँ पर उसकी बात हो रही है जो सूद को हलाल कर लेता है, जो सूद को हलाल कर लेता है, यहाँ पर उसकी बात हो रही है। जैसे म्यूजिक, ये बहन ने कमेंट किया, जैसे म्यूजिक। अच्छा जी, वहम अमरुहु इलल्लाह वमन आदा फाउलाइका अस्हाबुन नारि हुम फिहा खालिदून। ये एक बात जो है ना, ये समझ लें अच्छी तरह, ये इस कमेंट की वजह से मैं ये कह रहा हूँ कि ये मामला जो है ना, ये जो मैंने भी बात बयान की है, ये उन उमूर के अंदर अप्लाई होती है कि जिनके अंदर जिन चीज़ों की हुरमत बिल्कुल कतई हो, या वो चीज़ें जिनका हलाल होना बिल्कुल कतई हो और कोई शख्स उसको हराम करार दे। मतलब मिसाल के तौर पे रोटी है, गंदम है, या दूध है, या पानी है, या इस तरह की कोई और चीज़, या वो चीज़ जिसकी हुरमत बिल्कुल कतई हो और उसमें शुबहे की कोई गुंजाइश ना हो, जिना है और शराब है और झूठ बोलना है और सूदखोरी है, ठीक है, ये वो चीज़ें हैं कि अगर कोई शख्स इनके अंदर, क्योंकि इनके अंदर शुबहे की गुंजाइश नहीं है। लेकिन ये जो मिसाल दी है बहन ने, क्या ये ऐसा मसला है? बताइए। नहीं सर, नहीं सर, हाँ, तो इस वजह से अगर कोई बंदा इसके अंदर शुबहे का शिकार है तो उसके ऊपर ये रूलिंग नहीं अप्लाई होगी, ठीक है। हमने इंसाफ करना है, अगरचे हम ये समझते हैं कि ये हराम है, हम ये समझते हैं कि ये हराम है, उसके बावजूद हुरमत के अंदर भी चीज़ों के दरजात हैं, हुरमत के अंदर भी चीज़ों के दरजात हैं, हराम होने के एतबार से नहीं, उनकी हुरमत की दलील किस दर्जे की है इस एतबार से। आप अल्लाह करे कि आपको ये बात समझ आ जाए। ये बात समझ आ गई या नहीं आई? जी बताइए। जी सर आगे। सर जी तो हाँ, ये मत समझिएगा कि मैं म्यूजिक को जो है वो हलाल करने की कोशिश कर रहा हूँ, ये मतलब नहीं है मेरा, ठीक है। अगर आपने इस पे, हमारा मुगीरा भाई वगैरह के साथ प्रोग्राम है,
उसमें दो नशिस्तों के अंदर हमने बात की हुई है म्यूजिक के ऊपर काफी तफसील से, वो अगर आप देखना चाहें तो वो आप देख लें, दी एकेडमिक डिस्कोर्स के नाम से हमारा एक है शो उसके अंदर। लेकिन मैं जो बात कर रहा हूँ वो ये है कि हर चीज की हुर्मत जो है उसके दलायल एक दर्जे के नहीं होते, बल्कि बाज चीजें ऐसी होती हैं कि जिनकी यानी कि जिनकी जो हुर्मत होती है वो बिल्कुल कतई होती है। बाज चीजें ऐसी होती हैं कि जिनकी हुर्मत के अंदर की जो दलालत होती है वो उस तरह कतई नहीं होती जिस तरह बाज दूसरी चीजों की होती है। ठीक है, तो अगर हम इस बुनियाद पर मतलब मिसाल के तौर पर फिक्र के अंदर बहुत सारी चीजों के अंदर फुकाहा का इख्तिलाफ है, बाज फुकाहा के नजदीक एक चीज हराम है, बाज दूसरे जो है वो उसको हराम कंसिडर नहीं करते, तो क्या अब इस बुनियाद पर हम कहेंगे कि फलां जो है वो अल्लाह ताला के हराम को हलाल कर रहा है? नहीं, ऐसा नहीं है। ठीक है, ये जो बात मैंने की है ये मैंने की है कतई मुहर्रमात, एक बंदा जिना को हलाल समझ रहा है, ठीक है, एक बंदा जो है वो कहता है कि सूद जो है वो हलाल है, मैं इसको नहीं मानता कि ये हराम है या ममनू है, या एक बंदा जो है वो कहता है कि झूठ जो है ये कोई ममानियत नहीं है, या इस तरह की जो चीजें हैं, तो इसके ऊपर ये रूल अप्लाई होता है कि ये बंदा हलाल को अल्लाह ताला के हराम को हलाल करने की वजह से कुफर में मुब्तला हो गया। ठीक है, तो इसलिए जैसा कि पहले भी ये बात हुई थी कि दो इंतहाएं हैं, एक इंतहा ये है कि बाज लोग कहते हैं कि कोई बंदा काफिर होता ही नहीं, एक इंतहा ये है कि बाज लोग कहते हैं कि कोई बंदा कुफर में मुब्तला हो ही नहीं सकता, बस ये आप ये बता सकते हैं कि ये चीज कुफर है, फर्द वाहिद काफिर नहीं हो सकता, एक ये इंतहा है। और दूसरी इंतहा ये है कि वो लोगों को बितायीन काफिर कहने में जल्दबाजी का मुजाहरा करते हैं, और वो उसके लिए जो मतलूबा शराइत हैं उसके लिए जो मराहिल हैं उनकी रियायत नहीं करते, तो ये दोनों चीज़ें खतरनाक हैं, तो हमने इन दोनों चीज़ों से बचना है। तो इसीलिए मैंने ये वजाहत दी है कि कहीं ऐसा ना हो कि आप लोग ये समझ ये सुनने के बाद कि अल्लाह ताला के हलाल कर हराम करदा को हलाल करने से इंसान कुफर में मुबतला हो जाता, तो आप अपने इर्द गिर्द या मुआशरे के अंदर ऐसी चीजों की बुनियाद पर कुफर का जो है वो इतलाक करने लग जाए कि जिन चीजों की कतईयत या जिन चीजों के अंदर शुबहा मौजूद हो, जिन चीजों के हुर्मत के अंदर शुबहा मौजूद हो, ठीक है, तो ये इन चीजों की रियायत करना जरूरी होता है। और जो शख्स दीन का वाकईतन इल्म रखता है वो इन चीजों को समझता है कि कौन सी चीज की जो हुर्मत है वो उसका दर्जा क्या है, क्या उसकी हुर्मत ऐसी है कि जिसका इनकार करने पर इंसान जो है वो बिल्कुल दीन से फारिग हो जाए, या उसके अंदर शुबहात की गुंजाइश मौजूद है। ठीक है, तो इन सब चीजों की रियायत करना भी जरूरी है। नक्तफी भी हादल कदर, इंशाल्लाह अगली मजलिस के अंदर यहाँ से आगे पढ़ना शुरू करें।